पास में एक ये फ़ोन आया है जो कि ओप्पो 21 प्रो है, जो कि डेड कंडीशन में आया है। और इसे हम चेक करते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है और क्या दिक्कत है, फिर इसे हम रिपेयर करते हैं। इसे चार्जिंग लगाने पे देखिए कोई भी चार्जिंग में एम्पियर मीटर में कोई भी एम्पियर नहीं ले रहा है, इसमें एम्पियर 0 है। और डीसी मशीन पे चेक करते हैं, मैंने पावर बटन प्रेस किया और डीसी पे लगाने पे क्या रीडिंग ले रहा है फ़ोन हमारा। डीसी पे हमारा 135 पे स्टक हो गया है ये फ़ोन। करने की वीडियो स्किप कर दी है और अब इसका हम ग्लू कटिंग करते हैं।